सब्सक्राइब कीजिए डीएम नॉलेज चैनल को और बेल आइकन को दबाइए हमारी लेटेस्ट वीडियो देखने के लिए। नमस्कार दोस्तों, डीएम नॉलेज में आपका बहुत बहुत स्वागत है। दोस्तों, अगर आप भी अपने मोबाइल पे रिंगटोन की जगह वीडियो रिंगटोन लगाना चाहते हैं तो ये वीडियो पूरी देखिए। इस वीडियो में मैं आपको बताऊंगा कि आप अपने मोबाइल पे वीडियो रिंगटोन कैसे लगा सकते हैं। तो चलिए दोस्तों, शुरू करते हैं। दोस्तों, अगर आपने अभी तक मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो जल्दी से सब्सक्राइब कर लीजिए और बगल में आए हुए बेल के आइकन को दबा दीजिए, जिससे कि मेरी वीडियो की नोटिफिकेशन आपको मिलती रहे। तो चलिए दोस्तों, शुरू करते हैं। इसके लिए सबसे पहले आपको एक एप्लीकेशन डाउनलोड करनी पड़ेगी। तो चलिए सबसे पहले हम प्ले स्टोर में चलते हैं और प्ले स्टोर के सर्च बार में आपको टाइप करना होगा वीडियो कॉलर ID। आप जैसे ही टाइप करके सर्च करेंगे ऐप आपके सामने आ जाएगी। आप इसका आइकॉन देख सकते हैं। इसकी रेटिंग 4.2 है, जो काफ़ी अच्छी रेटिंग है। तो आप इस ऐप को इंस्टॉल कर लीजिए और इंस्टॉल करने के बाद ओपन कर लीजिए। दोस्तों, इस ऐप की लिंक मैं अपने डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा, तो आप वहां से डायरेक्ट डाउनलोड कर सकते हैं। दोस्तों, आप इस एप्लीकेशन को पहली बार जब ओपन करेंगे तो आपसे कुछ परमिशन मांगे। दोस्तों, यहाँ से मैं अपना नंबर सेलेक्ट कर ले रहा हूँ जिस पे मुझे वीडियो रिंगटोन लगाना है। उसके बाद ऊपर आप प्लस का आइकॉन दिख रहा है, देख सकते हैं, उस पर आप क्लिक कर दीजिए। बस उसके बाद दोस्तों, आप अपने गैलरी में से कोई भी सॉन्ग चुन लीजिए जो आपको लगाना है अपने कॉल पे। दोस्तों, मैं अपना वीडियो सेलेक्ट कर लेता हूं जो मुझे लगाना है। देख सकते हैं दोस्तों, वीडियो सेलेक्ट हो चुकी है। अब दोस्तों, मैं आपको कॉल करके दिखा देता हूं। आप देख सकते हैं दोस्तों, कॉल आ चुकी है। तो दोस्तों, इसी तरह आप भी जब नंबर सेट करके कॉल करेंगे तो इसी तरह वीडियो दिखाई देगा। और दोस्तों, मैं इस कॉल को अब डिस्कनेक्ट कर देता हूं। आप देख सकते हैं दोस्तों। तो दोस्तों, अगर वीडियो अच्छी लगी होगी तो लाइक ज़रूर करिएगा, कमेंट ज़रूर करिएगा और दोस्तों शेयर तो बिल्कुल कर दीजिएगा और सब्सक्राइब भी कर दीजिएगा।